Our chapter is going on, that is a coordination compound, and we have discussed that what is the coordination compound and what is the ligand and what are the types of ligand. Now there is the two term is there. Well, first term, that is the chelation, C-H-E-L-A-T-I-O-N, chelation and chelating ligand. So first of all you have to know what is the chelation. So those ligands which have two or more than two atoms, donor atoms, yani those ligands which have two or more than two donor atoms, they form a ring with CMI, with central metal ion, and these types of ligands are known as chelate ligands. And this phenomena, the formation of ring, is known as chelation. You have to remember ki those, what is the chelation, those ligand which have two or more than two donor atom form a ring with central metal ion. Ion, okay. So these ligands are known as chelate ligand, and formation of ring is known as chelation. Chelate ligand and formation of ring is called chelation. I am taking the example. We know that bidentate, there is the three examples there: ene, ethylene diamine, oxalato and glycinato. So these are the three examples. Or polydentate, there may be different tridentate, tetradentate, pentadentate, hexadentate. I am taking a simple example. Likewise, this one example is given, Cu. Inca whole twice, suppose it is given, whole twice, two positive is given. Okay, we know that the ene ethylene diamine is there, so it is bidentate. So one ene forms how many bond? Two bonds. Well, it will be formed. So I am writing the structure, one bond, two bond, because this the bond is coordinate bond, and which is represented by an arrow. हम किसके द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं? एरो के द्वारा. तो रिप्रेजेंट इज NH2 CH2, हियर इज आल्सो NH2 एंड CH2. इट इज इथाइलीन डायमीन. लाइकवाइज देयर विल बी द अनदर टू बॉन्ड विल बी देयर. सो व्हाट विल बी द स्ट्रक्चर? NH2 हियर इज CH2 एंड रिप्रेजेंट हियर इज द टू पॉजिटिव चार्ज. सो ए रिंग इज फॉर्म. This is the ring is formed. Then when the ring is formed, the compounds become more stable. Okay, why they forms the ring? That the compound becomes more stable. Likewise, I am taking the another example, that is FeOX ka whole thrice, three negative is there. I am taking the second example. Here is OX. OX is the oxalato. What is the OX? OX is the oxalato. So I am drawing the structure. How we can make it? So three, how many bond will be formed? Six bond will be formed, because one OX forms how many bond? How many bond? One OX forms the two bond. So our structure will be like this one. Fe at the center, there will be Fe. Then make the six bond. One, two. Then O, then CO, then CO. Because oxalato, what is the oxalato? This one is the oxalato. Okay, two bond will be formed. Next, and 3 and 4 is there. O, then CO, then CO. Two oxalato is there. Next one is O, next is CO. CO is there. And what is the charge? Here, 3 negative is there. So, what is the chelation? Chelation means aapka those ligands which have two or
मोर देन टू डोनर एटम्स दे फॉर्म्स ए रिंग विद सेंट्रल मेटल आयन। ओके, वो क्या करेंगे, सेंट्रल मेटल आयन के साथ एक रिंग का फॉर्मेशन कर देते हैं एंड दीज टाइप्स ऑफ लिगेंड्स आर नोन एज क्लेट लिगेंड्स। उसको आप क्या कहते हो, क्लेट लिगेंड्स कहते हैं। एंड फॉर्मेशन ऑफ रिंग जो होता है, दिस फिनोमिना इज नोन एज क्लेशन। उसको हम क्या कहते हैं, क्लेशन कहते हैं। नेक्स्ट वन इज देर इज द टू टर्म इज ऑल्सो देयर, वन इज द कोऑर्डिनेशन नंबर एंड सेकेंड वन इज द ऑक्सीडेशन स्टेट। बिकॉज जनरली इन द कॉम्पिटिशन और इन द एग्जाम वन मार्क्स क्वेश्चन विल कम के वट इज द कोऑर्डिनेशन नंबर, ओके, एंड वट इज द ऑक्सीडेशन स्टेट। नाउ वी विल डिस्कस अबाउट दिस टू, फर्स्ट इज द कोऑर्डिनेशन नंबर, कोऑर्डिनेशन नंबर, ओके, व्हाट इज द कोऑर्डिनेशन नंबर, इट इज द टोटल नंबर ऑफ कोऑर्डिनेट बोन्स फॉर्मड बाय लिगेंड विद CMI, कि आपके CMI के साथ लिगेंड कितने बोन्स बनाता है, दैट इज नोन एज कोऑर्डिनेशन नंबर। सो व्हाट इज द कोऑर्डिनेशन नंबर, टोटल नंबर ऑफ कोऑर्डिनेट बोन्ड फॉर्मड बाय लिगेंड विद CMI, दैट इज द सेंट्रल मेटल आयन, इज कॉल्ड कोऑर्डिनेशन नंबर। सो आई एम टेकिंग सम एग्जाम्पल सो दैट वी कैन एक्सप्लेन इट वेरी क्लियरली। सो आवर फर्स्ट आई एम टेकिंग FeCN का होल 6-3 नेगेटिव, इट इज गिवन। सेकेंड एग्जाम्पल आई एम टेकिंग CuIn का होल 3-3 पॉजिटिव इज गिवन टू यू। थर्ड इज गिवन K4FeCN का होल 6 इज गिवन। फोर्थ वन इज गिवन FeEDTA, ओके, EDTA एंड आपका 2 नेगेटिव इज गिवन टू यू, ओके, 2 नेगेटिव। तो दीज आर द सर्टेन एग्जाम्पल्स आर गिवन टू एस। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम राइटिंग नंबर ऑफ लिगेंड, ओके, फर्स्टली आई विल राइट नंबर ऑफ लिगेंड, हाउ मेनी लिगेंड इज देयर। सेकेंड कोऑर्डिनेशन नंबर, सेकेंड वन इज कोऑर्डिनेशन नंबर। सो हाउ मेनी लिगेंड इज देयर, हियर इज द 6, ओके, 6 CN इज देयर, सो नंबर ऑफ लिगेंड 6, एंड वी नो दैट द CN इज मोनोडेंटेड। CN क्या होता है आपका, मोनोडेंटेड, सो हाउ मेनी बोन्ड इट विल फॉर्म, बिकॉज एक जो वन CN जो है वो कितने बोन्ड बना रहा है, एक बोन्ड बना रहा है। यहाँ पे टोटल कितने हैं, 6 इज देयर, सो द कोऑर्डिनेशन नंबर विल बी 6। नाउ हियर इज दिस, देयर इज IN इज गिवन, हाउ मेनी 3 इज देयर, सो द नंबर ऑफ लिगेंड इज 3। वी नो दैट वन IN फॉर्म्स हाउ मेनी बोन्ड, इट फॉर्म 2 बोन्ड, तो टोटल नंबर ऑफ लिगेंड्स आर 3, तो हाउ मेनी बोन्ड विल बी फॉर्म, 6 बोन्ड विल बी फॉर्म, सो द कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा आपका, 6 होगा, क्योंकि 1 जो IN है वो कितने बोन्ड बनाता है, 2 बोन्ड का फॉर्मेशन करता है, तो टोटल आपके बोन्ड कितने बने, 6, सो दैट इज द कोऑर्डिनेशन नंबर। ये लीजिए आपका, तो इसका कोई मीनिंग नहीं है, इट इज बिकॉज इट इज काउंटर आयन, तो हमें लिगेंड कौन से होंगे जो इस ब्रैकेट के अंदर है, ओके, वट एवर द राइट इन दिस साइड एंड वट एवर द राइट इन द राइट साइड, लीव इट, इसको वाइल डिसाइडिंग द कोऑर्डिनेशन नंबर। आप कोऑर्डिनेशन नंबर देखना है तो हमें इसको और इसको नहीं देखना है, ओनली किसको देखना है, वट एवर इन द कैपिटल ब्रैकेट, जो कैपिटल ब्रैकेट के अंदर क्या है, वी हैव टू सी इट, ओके, वी हैव टू सी द कैपिटल ब्रैकेट में, ठीक है, ओके, तो हाउ मेनी लिगेंड इज देयर, हाउ मेनी लिगेंड 6, एंड वन CN फॉर्म्स हाउ मेनी बोन्ड 1 CN, 1 बोन्ड का फॉर्मेशन करता है, सो द कोऑर्डिनेशन नंबर विल बी 6। नाउ EDTA, नंबर ऑफ लिगेंड 1, बिकॉज EDTA इज ओनली 1, एंड वी नो दैट EDTA आपका क्या होता है, हेक्साडेंटेट होता है, हाउ मेनी बोन्ड इट्स फॉर्म, 6 बोन्ड, सो द कोऑर्डिनेशन नंबर क्या हो जाएगा बेटा, कोऑर्डिनेशन नंबर विल बी 6, बिकॉज 1 EDTA फॉर्म्स द 6 बोन्ड। नाउ आई एम टेकिंग वन और टू अदर एग्जाम्पल सो दैट
you can explain, you can understand betterly. The next example I am taking, likewise this is given to you, platinum, actually not the platinum, iron in ka whole twice Cl2 and positive is given. Whatever the example is given, don't worry. Okay, कोई भी एग्जाम्पल दो, हमें तो ये देखना है. तो टोटल नंबर ऑफ लिगेंड इज देयर 2A एंड 2A, टोटल नंबर ऑफ लिगेंड 4. नाउ व्हाट इज द कोऑर्डिनेशन नंबर, बिकॉज वी नो दैट इन कितने बॉन्ड बनाता है आपका, 1 इन फॉर्म्स 2 बॉन्ड, ओके, एंड 1 Cl फॉर्म्स 1 बॉन्ड, ओके. तो हाउ मेनी इन इज देयर, हाउ मेनी 2 इन है यहां पर आपके. तो इट मीन्स कितने बॉन्ड बने टोटल, बॉन्ड्स आर 4 एंड 2 Cl फॉर्म्स द 2 बॉन्ड, सो आवर कोऑर्डिनेशन नंबर विल बी 6. सो इन दिस वे वी कैन एक्सप्लेन द कोऑर्डिनेशन नंबर. सो व्हाट इज द कोऑर्डिनेशन नंबर, इट इज द टोटल नंबर ऑफ बॉन्ड्स फॉर्म्ड बाय द लिगेंड विद CMI. ओके, नेक्स्ट वन इज द ऑक्सीडेशन स्टेट, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक इज देयर. ऑक्सीडेशन स्टेट, देखिए व्हाट इज द ऑक्सीडेशन स्टेट, ऑक्सीडेशन स्टेट मीन्स आपका क्या है, द टोटल चार्ज प्रेजेंट ऑन CMI आफ्टर रिमूविंग ऑल द लिगेंड्स एंड काउंटर आयन. आप काउंटर आयन को हटा दीजिए, लिगेंड्स को हटा दीजिए, उसके बाद कितना चार्ज बचता है उसके ऊपर, दैट इज नोन एज ऑक्सीडेशन स्टेट. यानी कि आपका टोटल चार्ज ऑन CMI आफ्टर असाइनिंग और रिमूविंग चार्ज ऑन लिगेंड और काउंटर आयन और उसको आप रिमूव कर दीजिए, आफ्टर रिमूविंग कितना चार्ज बचेगा, दैट इज नोन एज ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ CMI. देन व्हाइल डिटरमाइनिंग द CMI यू हैव टू रिमेंबर इट, इफ एन इज गिवन, वाटर H2O इज गिवन, NH3 इज गिवन, बेंजीन C6 S6 is given, pyridine PY is given to you, okay, and CO carbon monoxide or carbonyl, it is known as carbonyl. All these have zero charge. इनको पर चार्ज क्या होता है, जीरो चार्ज होता है. You have to remember it. Okay, now I am taking the example. Fe in ka whole thrice 3 positive. How we can calculate it? Because its oxidation number comes in the 11th class, if you have studied it, then जिसका भी आपको calculate करना है, suppose I have to calculate the Fe, वो कहता है कि calculate the oxidation state of Fe, so जिसका भी calculate करना है, assume that it is X, हमने क्या मान लिया इसको X, and we know that in पे कितना charge है, zero, because in is neutral, so it has just zero, तो इस पे total charge कितना हो जाएगा, zero. देन ये क्या करते हैं, वट एवर इज राइट हेयर पॉजिटिव या नेगेटिव, तो इक्वल का वी पुट द इक्वल का साइन, और इफ इट इज पॉजिटिव देन राइट द +3, इफ इट इज नेगेटिव राइट द -3. सो एक्स इज इक्वल टू 3. सो वट इज द ऑक्सीडेशन स्टेट, दैट इज द +3 ऑक्सीडेशन स्टेट इज देयर. आई एम टेकिंग अनदर एग्जाम्पल, लाइक वाइज दिस वन इज गिवन, एफ ई CN का होल 6 3 नेगेटिव इज, इट इज गिवन एंड कहता है कैलकुलेट द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ CMI, ओके, एंड अज्यूम दैट इट इज X, 1 CN हैज, CN पे कितना चार्ज होता है, CN हैज -1, तो 1 CN हैज -1 चार्ज, सो हाउ मेनी CN इज देयर, कितने CN है यहाँ पर, 6 है, तो क्या हो जाएगा आपका -6, फिर इक्वल का साइन लगाते हैं, ये आपका कितना हो जाएगा -3, तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो गया, -3 +6 X is equal to +3. So iron in the +3 oxidation state. Now I am taking the another example. That is, this example is given to you.
I am taking another example. Likewise, this is, it is given to you. Whatever the example is, suppose this one is given. Cr NS3 ka whole 4, Cl2 and Cl is given to you. Okay, this is given to you because it is neutral. यहाँ पे क्या है? Neutral है. तो जिसका भी calculate करना है, x मान लीजिए. NS3 आपका क्या है? 0 है, तो प्लस 0, 1 Cl has माइनस 1 चार्ज. एक Cl पे कितना चार्ज होता है? माइनस 1. ये कितना है? 2 है, तो माइनस 2. इसको भी ले लीजिए, कितना है? माइनस 1. फिर इक्वल का साइन 0. 0 क्यों लगाया? बिकॉज इट इज न्यूट्रल. यहाँ पे कोई प्लस एंड माइनस नहीं है. ओके, सो वी विल पुट द 0 साइन. तो x इज इक्वल टू कितना हो जाएगा? व्हेन इट दिस गोज इन दिस साइड, तो प्लस 3 ऑक्सीडेशन से. So by this method we can calculate. Suppose I am taking a simple another example. I am taking this example. Suppose it is given to you. K4 FeCn ka whole 6. It is given to you. Okay. And we have to calculate. That is the X. One potassium has plus 1 charge. One potassium has plus 1. How many potassium is there? 4 potassium. So plus 4. 1 Cn has minus 1 charge. 1 Cn पे minus 1. तो कितने Cn है? 6. तो minus 6. यहाँ पे कुछ नहीं है. इसका मतलब 0. तो x is equal to क्या हो जाएगा? 6 minus 4. x is equal to plus 2. Okay. तो what will be the charge on? That will be the plus 2 is there. Okay. तो by this method we can calculate the oxidation state. Okay. Next one, simple term is there. Homoleptic and heteroleptic compound. Okay. Homoleptic and heteroleptic. So understand it. What is the homoleptic? Homoleptic compound. Homo means same. Homo means same. Leptic means ligand. If the coordinate compound contains same types of ligand, अगर उस compound में एक जैसे ligand है, then these types of compounds are known as homoleptic. तो what do you mean by the homoleptic? If coordinate compound contain same type of ligands, if it contain the same types of ligands, is called homoleptic. It is called homoleptic. कोई भी एक example we can take, एक जिसमें same types of ligand is there. ये लीजिए 3 positive, all the ligands are same. Take another any example, FeCn का whole 6, 3 negative, ये भी ले सकते हैं. अगर it is written K4 FeCn का whole 6, it is also homoleptic. Why? Ligands are same. ये तो it is counter ion. इसको नहीं देखना है, हमें देखना है ligand को देखना है. Okay? तो these are the certain example. You can give a number of example. जो भी आपको याद आता है जिसमें एक जैसे लिगेंड हो, दैट इज नोन एज होमोलेप्टिक. नेक्स्ट वन इज हेट्रोलेप्टिक. ठीक है, व्हाट इज द हेट्रो? हेट्रो, हेट्रो मीन्स डिफरेंट. हेट्रो, हेट्रो किसको कहते हैं? डिफरेंट. यानी कि इफ कोऑर्डिनेट कंपाउंड्स कंटेन डिफरेंट टाइप्स ऑफ different types of ligands, यानी कि if it contains more than one types of ligand, then it is known as heteroleptic. It is known as heteroleptic. Okay, so take the example, कोई भी एक ले लीजिए, FeNS3 का whole 4 Cl2 ले लीजिए. Okay, we can take this one. ओके, तो टू टाइप्स के हैं, एक अमोनिया है और एक आपका कौन सा है? सीएल है. ओके, तो डिफरेंट टाइप्स इज देयर. एनी अदर एग्जांपल यू नो,
जो भी आपको आता है, जिसमें दो अलग अलग प्रकार के टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ लिगेंड इज देयर, सी आर, आई एम टेकिंग द एनी अदर एग्जाम्पल, सी आर ई एन, ई एन का होल ट्वाइस सी एल टू पॉजिटिव इज देयर, टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ लिगेंड इज देयर, सो इट इज नोन एज हेट्रोलैप्टिक कंपाउंड. उसको आप क्या कहते हो, हेट्रोलैप्टिक कंपाउंड कहते हैं. तो यू हैव टू रिमेंबर दिस वन, की वट इज द होमोलैप्टिक, वट इज द हेट्रोलैप्टिक. नाउ टुमारो वी विल गोइंग टू स्टार्ट द कोऑर्डिनेशन आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर ऑफ कोऑर्डिनेट कंपाउंड, दैट हाउ वी कैन गिव द आईयूपीएसी नेम. तो बिफोर गोइंग स्टार्ट द आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर, फर्स्टली वी नो दैट देयर इज द थ्री टाइप्स ऑफ लिगेंड इज देयर, न्यूट्रल लिगेंड, नेक्स्ट इज द पॉजिटिव लिगेंड्स, एंड अनदर वन इज द नेगेटिव लिगेंड. सो वी चेंज द सम नेम्स ऑल्सो. ओके, तो वी विल चेंज द नेम एंड टुमारो वी विल डिस्कस ऑल अबाउट दिस द नोमेनक्लेचर, बिकॉज इट इज वेरी इजी एंड इट टेक्स सम टाइम्स. ओके, सो वी विल डिस्कस इट.